किसान दूध पी पी कर बहुत मोटा हो गया था। पेट तो बढ़ता जा रहा था, लेकिन उसकी भूख कभी कम नहीं होती थी। जब भूख और बढ़ी तो उसने अपनी मुर्गी का चिकन बनाकर खा लिया। फिर भी भूख शांत नहीं हुई। किसान ने कबूतर को बुलाकर कहा, जल्दी जाकर मेरे लिए पिज्जा लाओ। बेचारा कबूतर डर गया, मगर किसान की बात मानने के लिए वह उड़कर सीधा पिज्जा वाले ट्रक को ही पकड़ लाया। किसान ने इतने सारे पिज्जा खा लिए कि उसका पेट खराब हो गया और वह दर्द से कराहने लगा। तब दयालु कबूतर तुरंत उड़कर बाजार गया और संतरे का जूस ले आया। किसान ने जैसे ही जूस पिया, उसका पेट ठीक हो गया। किसान मुस्कुरा उठा, लेकिन कबूतर उदास होकर रोने लगा और बोला, मैंने इतनी मेहनत की, लेकिन तुमने अभी तक वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया,